हाय फ्रेंड्स, आज हम सब लोग बात करेंगे कासामृत सिरप के बारे में, जो कि बैद्यनाथ कंपनी के द्वारा बनाई जाती है, जो कि एक आयुर्वेदिक सिरप है। इसमें तुलसी, मुलेठी, पिपली आदि चीज़ें मिलाई जाती हैं, जो कि सूखी खांसी, बलगम वाली खांसी, गले में खराश, सीने में जकड़न हो, सबके लिए बहुत ही अच्छी काम करती है। सबके लिए बहुत ही अच्छा काम करती है। फिर छोटी फाइल भी आती है जो कि 80 रुपये के आसपास, और बड़ी फाइल जो कि 220 रुपये के आसपास मार्केट में बड़े आसानी से आपको मिल जाएंगी। थैंक यू।